अस्सलाम वालेकुम मेरी कश्मीरी फैमिली। आज मैं लेकर आई हूँ कावा, जो कि है काफ, फ्लू और सर्दी के लिए। ये बड़ों के लिए भी है और बच्चों के लिए भी है। चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ऐड करेंगे 1 कप पानी और फिर हम ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून जीरा और फिर हम पानी को बॉईल होने देंगे। पानी को हमने अच्छे से बॉईल होने देना है। देखिए पानी बॉईल हो चुका है। अब हम 1 और मिनट के लिए कावे को अच्छे से बॉईल करेंगे, फिर हमारा कावा रेडी हो जाएगा। हमारा कावा पक चुका है। अब हम कावे को ठंडा कर लेंगे। अब कावे को सिंक में रख दें और ठंडा पानी ओपन कर लें और ठंडे पानी को रन होने दें। ऐसे कावा जल्दी से ठंडा हो जाएगा। अब हम चाना लेकर कावे को कप में ऐड कर लेंगे। देखें ये आधा कप कावे का बना है, क्योंकि हमने 1 कप पानी का ऐड किया था इसलिए। अब हम ऐड कर लेंगे 1 टीस्पून हनी और इसे अच्छे से मिला लेंगे कावे के साथ। और अब हमारा कावा रेडी है। ये कावा छोटे बच्चे भी पी सकते हैं, इससे जल्दी आराम आता है। आप 1 टेबलस्पून छोटे बच्चे को दे सकते हैं और बड़े भी पी सकते हैं। सो आज के लिए इतना ही सही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो आप मेरी वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें और मेरी वीडियो को शेयर कर दें अपनी फ्रेंड और फैमिली के साथ, और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।